Children, in today's class, I will explain you fraction and the types of fraction. So I hope you all already know about fraction. You have already studied the basic of fraction in your previous classes. Fraction क्या होता है ये already आप सबको पता है. Now I will explain you the types of fraction. Fraction के कौन-कौन से types होते हैं. So children, there are three types of fraction. Number one is proper fraction, improper fraction, and mixed fraction. Proper, improper, and mixed fraction, three types of fraction. So one by one, I will explain you the three types of fraction. Here, types of fraction. Number one is proper fraction. What is proper fraction? Then second is improper fraction, and the third one is mixed fraction. Proper, improper, and mixed fraction. These are three types of fraction. ये three types of fraction होते हैं. Okay. First, number one is proper fraction. What is proper fraction? A proper fraction is that form of fraction in which the numerator is less than the denominator. A proper fraction. First, let me take an example. स्मॉलर न्यूमरेटर न्यूमरेटर छोटा होना चाहिए डिनोमिनेटर बड़ा होना चाहिए एंड दैट फ्रैक्शन विल बी कॉल्ड एज प्रॉपर फ्रैक्शन. नाउ नंबर टू इज इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. इन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन इट इज जस्ट अपोजिट ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शन. प्रॉपर फ्रैक्शन का जस्ट अपोजिट होता है. हियर लेट मी टेक द एग्जांपल 13/3. So as you can see here the numerator is greater than the denominator. जहाँ पे numerator denominator से बड़ा होगा numerator greater than the denominator that fraction will be the improper fraction. So right here numerator denominator here numerator will be greater. यहाँ पे numerator बड़ा होता है denominator छोटा होता है. This fraction is called improper fraction. So I hope these two fraction you have understood. ये दोनों ही fraction easy थे ये आप समझ गए होंगे. Now let's come to the third type of fraction that is mixed fraction. Now children, mixed fraction क्या होता है? Mixed fraction वो fraction होते हैं जहाँ पे आप write करते हैं 3 whole 2/3. And
पे किसी चीज का फोर पार्ट है. ओके दैट आई विल एक्सप्लेन थ्रू अनदर एक्टिविटी, वो हम बाद में एक्सप्लेन करेंगे. अभी आप सिर्फ टाइप समझिए. सो इसको आप रीड कैसे करेंगे, ये जो वाला नंबर होता है इसको आप होल पढ़ते हैं, थ्री होल टू अपॉन सेवन. दिस इज टू टू अपॉन टेन, थर्टीन अपॉन थ्री, टू अपॉन सेवन, वन अपॉन टू. अब जो ये पहले नंबर लगे इसको हम रीड करेंगे थ्री होल टू अपॉन सेवन, फोर होल वन अपॉन टू. यहाँ पे ये होता है, तो यहाँ पे इस फॉर्म में हम आपको एक्सप्लेन कर दें. यहाँ पे एक होल नंबर होता है और न्यूमरेटर होता है और डिनोमिनेटर होता है. क्लियर? न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, होल नंबर एंड न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, ये इस फॉर्म में होता है मिक्स्ड फ्रैक्शन. Now you have understood the three types of fraction: proper fraction, improper fraction, and mixed fraction. So children, let's see how to convert the fraction into each other. That how we can convert. Let's see what is the question. Change the improper fractions into mixed fraction. Improper fraction to mixed fraction. में कैसे change करते हैं? As you can see here in this question, 10 upon 7. This is the mixed fraction because here numerator is greater than the denominator. डिनोमिनेटर से बड़ा नंबर है, तो यहाँ पे हम इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे. नाउ हाउ यू कैन डू इट, वेरी इजी स्टेप, इज इक्वल टू. आपको करना क्या है, आपको डिवाइड करना है. ओके, यू कैन डिवाइड इट इन रफ कॉपी. आप रफ में डिवाइड करिए. लेट मी शो इट हियर. यहाँ हम रफ कर रहे हैं, क्या आपको करना नहीं है. 7/10, 7/10 आप डिवाइड कीजिए. 7 बनता 7, माइनस कीजिए 3 बच गया. कैन यू डिवाइड इट फर्दर, क्या आप इसको और आगे डिवाइड कर सकते हैं? नो यू कांट. अब आप इसके आगे डिवाइड नहीं कर सकते हैं. ना अब ये जो वन क्वेश्चन है, क्वेश्चन बन जाएगा होल नंबर, क्वेश्चन बन जाएगा होल नंबर. दिस इज द होल नंबर वन, देन मेक दिस फ्रैक्शन सिंबल. थ्री को अभी भी डिवाइड करना बाकी है. थ्री इज रिमाइंडर, यहाँ थ्री रिमाइंडर है. तो यहाँ आप न्यूमरेटर में थ्री डाइड करेंगे. डिवाइडर, डिवाइडर बनेगा डिनोमिनेटर. और यू कैन से यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है वही डिनोमिनेटर यहाँ भी हो जाएगा. ओके, अगेन आई एम टेलिंग, क्वेश्चन ये क्वेश्चन बन जाएगा यहाँ पे होल नंबर, रिमाइंडर विल बी द न्यूमरेटर. दिस इज द होल नंबर, थ्री विल बी द न्यूमरेटर एंड सेवन विल बी द डिनोमिनेटर. आप ऐसे याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन बन जाता है होल नंबर, रिमाइंडर विल बी द न्यूमरेटर एंड डिवाइजर विल बी द डिनोमिनेटर. डिनोमिनेटर दोनों में ही सेम होते हैं. ओके, आई विल शो दिस विथ वन मोर एग्जाम्पल. लेट मी शो इट. multiply करना है, जो भी आंसर आएगा
write the answer directly. आप directly answer भी write कर सकते हैं. 95 का 45 plus 3 ना, plus 3 लगा दीजिए upon 5 is equal to 45 plus 3 is